हेलो गाइस, आ गया अपना नया पार्सल फिर एक बार मीशो से। फिर अगेन ओपनिंग। अरे ओपन कर रही, वाह पैकेट पहले इसको ले करे। देखो देखो देखो, कौन सा तीन इसको चुनना पड़ेगा। पूरा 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 खोल, पूरा खोल। कच्ची रीटाइपिंग तो नहीं करेंगे? रुक जा। डबल पे अबे और आराम से रे बाबा। वही कलर में मंगा इसका, वही ब्रांड में मंगा लेते, इसे लगाते। चल निकाल उसको। देखो गाइस, ये ये गाइस नाइस। एक नंबर है यार, नाइस क्वालिटी है, मस्त। ठीक है। देखो यार, अच्छा एक नंबर दिखा, बिल भी दिखा दे इसको। इसका बिल कुछ बने तो होई। हाँ उतने बार परिस रहेगा, मोड़ के उसे रिश्ता नहीं ऐसे नहीं, लेकिन माल बहुत कम भरा रहे थे बेन। इतना आगे भर सकते 29 रुपीज़। अच्छा अबे हाँ भाई एक 6